Hello everyone, I am Priyanka and welcome to your own study channel. I hope you all are doing well. आज हम जानेंगे एक न्यू इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में कि खांसी क्यों होती है, खांसी क्या है, इसे कैसे हम क्योर कर सकते हैं, क्या कारण है खांसी का कि हमारी बॉडी में खांसी हमें देखने को मिलती है, क्या ये एक बीमारी है या कोई सिम्टम है। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं खांसी क्या है। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि हमारी आंखों में जो आंसू आते हैं उसका क्या कारण है और ऐसा क्यों बोला जाता है कि रोने के बाद हमें बेटर फील होता है। तो इन सब क्वेश्चंस का आंसर आपको उस वीडियो में मिल जाएगा, तो आप उसको भी देख सकते हैं। तो आज हम जानेंगे कि खांसी क्या है। सबसे पहले तो बात करते हैं कि खांसी है क्या, ये बीमारी है या कोई सिम्टम है। तो हम बोल सकते हैं कि खांसी कोई बीमारी नहीं बल्कि हमारी बॉडी के अंदर कोई डिजीज़ है या कोई प्रॉब्लम है, तो उसका सिम्टम हमें खांसी के थ्रू देखने को मिलता है। हमेशा ये बोलना कि खांसी कोई बीमारी नहीं है, कोई सिम्टम है, ये भी गलत होगा। क्यों? क्योंकि हमने देखा है जब हमें 3 हफ्ते से ज़्यादा खांसी देखने को मिले, तो वो एक बीमारी का रूप ले लेती है जिसे हम टीबी के नाम से जानते हैं। लेकिन जो थोड़े टाइम के लिए खांसी होती है, वो कोई बीमारी नहीं बल्कि एक सिम्टम होता है और ऐसी खांसी को हम एक्यूट कफ के नाम से जानते हैं। लेकिन जो लॉन्ग टाइम के लिए देखने को मिले, उसे हम क्रोनिकल कफ के नाम से जानते हैं। खांसी एक ज़रिया है जिसके थ्रू हमारी बॉडी खुद को क्योर कर सकती है। हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होता है खांसी की वजह से ही, ठीक है। और खांसी के माध्यम से हमारा शरीर बीमारियों के जीवाणुओं और कीटाणुओं से मुक्ति पाने की कोशिश करता है। तो खांसी कई प्रकार की होती है, जैसे कि नाक की खांसी होगी या गले में खांसी देखने को मिलेगी। और गले में जो खांसी होती है वो या तो सूखी खांसी होती है या फिर बलगम वाली खांसी होती है। सूखी खांसी को हम ड्राई कफ के नाम से जानते हैं और बलगम वाली खांसी को हम प्रोडक्टिव कफ के नाम से जानते हैं। सूखी खांसी में क्या होता है, गले में खराश होती है, और बलगम वाली खांसी में क्या होता है, गले में खराश के साथ साथ हमें खांसी भी देखने को मिलती है। जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी के अंदर आता है, उसे वॉश आउट करने के लिए खांसी देखने को मिलती है, या फिर गले में कोई प्रॉब्लम हो उसे क्लियर करने के लिए भी खांसी देखने को मिलती है। जो फेफड़ों की खांसी होती है उसमें क्या देखने को मिलता है, बलगम के साथ आवाज़ भी आती है। और एसिडिटी भी खांसी का ही एक कारण है, क्योंकि जब भी हमारे पेट के अंदर एसिड बन जाता है तो रेस्पिरेटरी ट्रैक में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उस टाइम सांस नहीं ली जाती है ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ एसिडिटी। तो उस टाइम हमें एसिडिटी को क्योर करना चाहिए, ना कि खांसी को, क्योंकि अगर हम एसिडिटी को क्योर करेंगे तो खांसी ऑटोमेटिकली ही क्योर हो जाएगी। और देखा गया है कि रात के समय हमें ज़्यादा खांसी देखने को मिलती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जब हम लेटते हैं तो हमारे दिल के ऊपर प्रेशर पड़ता है, जिसके कारण खांसी ज़्यादा देखने को मिलती है। या फिर जिस टाइम हम सोए होते हैं तो हमारे गले में म्यूकस इकट्ठा हो जाता है, ये भी एक कारण है खांसी का। या फिर जिन्हें नेज़ल अस्थमा या फिर नेज़ल एलर्जी की प्रॉब्लम होती है, तो उन्हें भी रात के टाइम ज़्यादा खांसी देखने को मिलती है। अगर लगातार 3 हफ्ते से ज़्यादा जब खांसी होती है तो वो टीबी का संकेत हो सकती है। तो हम बोल सकते हैं कि 3 हफ्ते से ज़्यादा जो खांसी होगी वो बीमारी होगी। लेकिन हमने पहले ये बात बोली थी कि खांसी होना कोई बीमारी नहीं है, लेकिन खांसी बीमारी के रूप में जब कन्वर्ट हो जाती है तो वो हमेशा ही टीबी के रूप में हमें देखने को मिलती है। जब भी 3 हफ्ते से ज़्यादा खांसी होगी तो वो टीबी होगा। और जब भी टीबी होता है तो उसे हम क्रोनिकल कफ के नाम से जानते हैं। लेकिन जब भी हमें एक्यूट कफ होता है, या फिर हम बोल सकते हैं जो नॉर्मल खांसी हमें देखने को मिलती है, तो इस दौरान क्या होता है हमारी बॉडी अपने इम्यून सिस्टम से खुद को बचाती है, जीवाणुओं और कीटाणुओं से बचाने की कोशिश करता है हमारा इम्यून सिस्टम। तो ये तो हमने जान लिया कि आखिर खांसी क्या है, कैसे होती है, क्या कारण है। अब हम जानते हैं इसे कैसे क्योर किया जाए। वैसे तो एलोपैथी में काफ़ी मेडिसिन्स हैं जो कि खांसी के इलाज के लिए ली जाती हैं, लेकिन हम इस वीडियो में सिर्फ बात करेंगे जो कैसे खांसी को हम घरेलू नुस्खों के साथ क्योर कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि खांसी के टाइम हमें क्या नहीं खाना चाहिए। हमें कभी भी खांसी के दौरान दूध नहीं पीना चाहिए, फ़ास्ट फ़ास्ट फूड को अवॉइड करना चाहिए, और कभी भी सिट्रस फ्रूट्स हमें नहीं लेने चाहिए, क्योंकि इनके कारण जो खांसी है वो हमेशा बढ़ जाती है। अब ये तो बात हो गई कि क्या नहीं लेना चाहिए खांसी के दौरान। अब हम बात करते हैं कि क्या हमें लेना चाहिए जिससे कि खांसी जो है वो ईज़िली ठीक हो जाए। जब भी हमें खांसी हो तो हमें क्या करना चाहिए, हल्दी वाला दूध लेना चाहिए, क्योंकि हल्दी में काफ़ी ज़्यादा ऐसी एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि हमारी बॉडी को क्योर करने में हेल्पफुल होती हैं। और रात को सोते टाइम हमें शहद लेना चाहिए। शहद भी काफ़ी हेल्पफुल होता है खांसी को क्योर करने के लिए। खांसी के टाइम हमें तुलसी के पत्तों का रस लेना चाहिए, वो भी काफ़ी हेल्पफुल होता है।
और ये जो गुड़ होता है ये भी काफ़ी हेल्पफुल होता है हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लियर करने के लिए, ये भी काफ़ी हेल्पफुल है। और सबसे इफ़ेक्टिव वे होता है खांसी को क्योर करने का अदरक वाली चाय। अदरक वाली चाय पीजिए, या फिर जो दूध नहीं पीना चाहते, अदरक वाला काढ़ा बना सकते हैं। अब हम ये देखते हैं कि खांसी के दौरान हमें ठंडा पानी लेना चाहिए या फिर गर्म पानी लेना चाहिए। तो हमें हमेशा ही गुनगुना पानी लेना चाहिए, ना कि ठंडा पानी लेना चाहिए, क्योंकि ये जो गुनगुना पानी है ये हमारी अंदर की बॉडी को क्लीन आउट करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। ये भी देखा गया है कि जो लोग हमेशा सुबह उठ के गुनगुना पानी पीते हैं उन्हें ऐसी कोई भी बीमारी नहीं देखने को मिलती है, और अगर हो भी तो वो ठीक हो जाती है। गर्म पानी के क्या फ़ायदे हैं, हमें ये क्यों लेना चाहिए, ठंडा पानी हमें क्यों नहीं पीना चाहिए, ये क्या फ़ायदे होते हैं, इसके लिए एक अलग से वीडियो मैं बनाऊंगी। लेकिन फ़िलहाल आप यही जान लीजिए कि खांसी के दौरान हमें हमेशा ही गर्म पानी ही या फिर गुनगुना पानी ही लेना चाहिए। ये तो बात हो गई कि खांसी क्या है, खांसी क्यों होती है, कैसे हम इसे क्योर कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगी। और इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बात की थी आंसू क्यों आते हैं, तो आप वो भी देख सकते हैं। अगर वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट फैक्ट्स को जानने के लिए। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।